फ्रेंड्स मैं हर्ष शर्मा कृष्णा क्रिएशन, जैसे कि हमारे यहाँ ये वर्क चल रहा है, ये पूरे प्रोजेक्ट के मैं आपको एक बार व्यू दिखाता हूँ वाइड एंगल में करके। देखिए हमारा प्रोजेक्ट ये है, इसका एरिया है आपका 2000 बाई 2000 स्क्वायर मीटर। और ये यहाँ पे हमारे जैक और प्लाईवुड पड़े हैं, और यहाँ पे ये भी जैक पड़ा है, और ये हमारी ये ट्रांसफार्मर लग चुका है। जैसे कि बेसिक काम हो चुके हैं आपके, बस यहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा आपका बस इंटीरियर वर्क तो यहाँ पे ज़्यादा कुछ है नहीं फ्रेंड्स। बस इलेक्ट्रिक सॉकेट वगैरह ये सब बचे हुए हैं, और ऊपर की ये छत बची हुई है जैसे कि। और ये हमारे यहाँ इसमें नीचे है आपका वाटर टैंक। और यहाँ पे थैंक यू फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें।